तो दोस्तों चले चलते हैं अपने शेड की तरफ और प्लामेट के बेबीज को जो है वो हैंड फीड के लिए उठा लेते हैं। जैसा कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, मेरा इरादा है कि इनको मैं हैंड फीड के लिए उठा लूँगा, तो इनको बॉक्स से निकाल के जो है वो ब्रूडर में शिफ्ट करते हैं और इसके साथ साथ इनको हैंड फीड खुद से करवाते हैं और देखते हैं कि कैसे माशाल्लाह से बड़े हो जाते हैं। आपको एक और बात बताना, तो एक एग जो था वो बीच में से डेड इन शेल हो गया था। तो ये मेरे ब्रूडर है, ये एक मैंने कटोरा सा बाउल टाइप ले लिए, उसके अंदर भूसा डाल के दोनों इसमें डाल दिए और माशाल्लाह से मैं इनकी पूरी आपको गाइड बताऊंगा कैसे आपने फीड करवाना है, ईच एंड एवरीथिंग इन डिटेल्स बताऊंगा।